सिक्के मेडिसिन इन्फॉर्मेशन चैनल में आपको स्वागत है फ्रेंड्स। मैं आशा करता हूँ आप सब सुस्त और मस्त होंगे और बिंदास भी होंगे। फ्रेंड्स, मैं आज आपको सिनारेस्ट एलपी टैबलेट के बारे में बताने जा रहा हूँ। सिनारेस्ट एलपी न्यू टैबलेट के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो सेंट्रो फार्मास्यूटिकल कंपनी का है। इसको यूज़ कैसे किया जाता है, ये टैबलेट को यूज़ करने से क्या बेनिफिट होता है, उसी के बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। आइए देखते हैं सिनारेस्ट एलपी टैबलेट का कंपोजिशन क्या है। देखिए दोस्तों, सिनारेस्ट एलपी टैबलेट का कंपोजिशन है लेवोसिट्रिज हाइड्रोक्लोराइड IP 2.5 mg है, फिनोल्फेरामाइन हाइड्रोक्लोराइड IP 10 mg है, पैरासीटामोल IP 500 mg है। ये था सिनारेस्ट एलपी टैबलेट का कंपोजिशन। आइए जानते हैं सिनारेस्ट टैबलेट किस कंडीशन में यूज किया जाता है। ये एडल्ट यूजेस है। ये यूज किस कंडीशन किया जाता है, आपको बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, सर्दी की वजह से बहुत ज़्यादा नाक से पानी आ रहा है, छींक हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, आंखों से आंसू बह रहा है, आपको बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार है, गले में दर्द हो रहा है, आपको बहुत ज़्यादा स्नीजिंग हो रहा है, नाजल कंजेक्शन हो रहा है, नाक बंद होते जा रहा है, नाक से बहुत ज़्यादा पानी बह रहा है, नाक में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, सिर दर्द कर रहा है, सिर बहुत ज़्यादा चकरा रहा है सर्दी की वजह से आपको बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है, गले में खिचखिच हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, आपको बहुत ज़्यादा आंखों से आंसू आ रहा है, आपके आंखों में जलन होता है। दोस्तों, ओल्डिंग करने की वजह से आपके आंखों में बहुत ज़्यादा रेडनेस हो गया है, आंखों में इन्फेक्शन हो गया है। इस कंडीशन में ये टैबलेट आप यूज कर सकते हैं। ये कॉमन कोल्ड टैबलेट है। जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, सर्दी की वजह से गले में दर्द हो रहा है, बहुत ज़्यादा छींक हो रहा है, इस कंडीशन में ये टैबलेट आप यूज कर सकते हैं। ये कोल्ड सिम्टम के केस में यूज़ किया जाता है। ये एक एंटी कोल्ड टैबलेट है। इसमें लेवोसिट्रिज है, जो कि एक एंटी हिस्टामाइन टैबलेट है। आपको सर्दी के कंडीशन में नाजल कंजेक्शन और बहुत ज़्यादा छींक के कंडीशन के और खांसी के कंडीशन में ये यूज़ किया जाता है। इसमें पैरासीटामोल भी है, कंपोजिशन है 500 mg, जिसमें की वजह से आपको बहुत ज़्यादा तेज़ बुखार है, बॉडी में दर्द हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है और सिर दर्द कर रहा है, इस कंडीशन में भी पैरासीटामोल 500 mg बहुत अच्छा काम करेगा। ये दवाई यूज कैसे करेंगे, दिन में 2 बार यूज़ कर सकते हैं, सुबह एक टैबलेट खाना खाने के बाद और शाम को एक टैबलेट खाना खाने के बाद। ज़रूरत पड़ने पर 3 बार यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर को पूछ के यूज़ करेंगे तो अच्छा। 2 बार यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरत पड़ने पर मैंने जैसे ही बताया कि 3 बार यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर को पूछ के 3 बार यूज़ करेंगे तो चलेगा, लेकिन 2 बार यूज़ कीजिए, काफ़ी होगा आपके लिए। इसको जाना माना कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग किया है। आइए देखते हैं इसको किस कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग किया है। देखिए, इसको मैन्युफैक्चरिंग बाई रिवोल्ट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ने मैन्युफैक्चरिंग किया है। ये बिहार जामू का है। दोस्तों, इसको मार्केटिंग कर रहा है सेंट्रो फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ने। सेंट्रो कंपनी को आप बहुत जानते हैं। ये दोस्तों बहुत पुराना कंपनी, मतलब कि 30 से 40 साल या 50 साल पुराना कंपनी है। दोस्तों, बहुत अच्छा कंपनी है। आप तो सिनारेस्ट नाम से ही इसको जानते हैं। आप दोस्तों सब जानते हैं सिनारेस्ट एक टैबलेट आता है और सिनारेस्ट एलपी ये एक टैबलेट है। उसका बड़ा भाई ये है, उससे अच्छा ये काम करेगा, उससे अच्छा ये भी फ़ायदा होगा। उसमें जितना भी जिस भी कंपोजिशन का दवाई है उससे ये टैबलेट बहुत अच्छा है, क्योंकि उसमें डबल स्ट्रेंथ आता है। दोस्तों, ये टैबलेट में उसका काम अलग अलग है, इसका काम अलग अलग है। आइए देखते हैं इसके पैकेजिंग कैसा रहता है और ये टैबलेट खाने में आपको कितना, मतलब कितने साइज का आता है। देखिए दोस्तों, उसका अंदर से पैकेजिंग जैसा आता है, एक स्ट्रिप जैसा आता है, मतलब जैसे कि एक खोल के अंदर पाउच के अंदर है। उसको निकाल के देखते हैं उसका पैकेजिंग कैसा रहता है। देखिए दोस्तों, उसका पैकेजिंग जैसा रहता है, वो बहुत स्मॉल साइज़ का टैबलेट रहता है। देखिए दोस्तों, आपको निकालने में भी कोई दिक्कत नहीं होगा, आप तुरंत ही निगल लेंगे ये टैबलेट को, खाने में भी कोई दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों, उसका पैकेजिंग जैसा रहता है। उसका देखिए प्राइस भी कितना रुपीस पड़ता है, देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, उसका प्राइस आपको ठीक से दिखाई नहीं पड़ रहा है, देख लेते हैं। 126 रुपया पड़ता है 10 टैबलेट को।
ये आपको 126 रुपया पड़ेगा दोस्तों। किसी भी मेडिकल शॉप पर आपको ये टैबलेट अवेलेबल होगा, क्योंकि ये एक जाना माना प्रोडक्ट है। सिनारेस्ट एलपी टैबलेट सेंट्रो फार्मास्यूटिकल कंपनी का है। आपको किसी भी मेडिकल शॉप पर मिल जाएगा, ला के यूज़ कर सकते हैं। आपको बहुत अच्छा काम करेगा, मेरे पे यकीन कीजिए। ये टैबलेट को ला के यूज़ कीजिए। काम नहीं किया तो आप कमेंट कीजिए, मुझको मैं बताऊंगा। ये था सिनारेस्ट एलपी टैबलेट के बारे में जानकारी। मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना था। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए।